दोस्तों, अगर आपके किसी भी ब्लूटूथ डिवाइस में आवाज़ नहीं आ रही है, अब चाहे वो आपका ब्लूटूथ ईयरबड्स हो या फिर स्पीकर, हेडफोन कुछ भी हो, वो आपके फ़ोन के साथ तो कनेक्ट है बट उसमें आवाज़ नहीं आता है। सो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। 100% आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा एंड उसमें आवाज़ आएगा। सो बस इसके लिए आप इस छोटी सी वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। गाइज, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहला आपको काम ये कर लेना है। इसके लिए आपको अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करना है, उसके बाद में आपको स्विच ऑन करना है। इसी तरीके से आपका वो जो ब्लूटूथ डिवाइस है उसको भी आपको स्विच ऑफ करके एंड स्विच ऑन कर लेना है, अगर वो होता है तो। ओके, तो हमें क्या करना है, यहाँ पर हम अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करते हैं सिंपली इस तरीके से। उसके बाद में हम अपने फ़ोन को स्विच ऑन कर लेते हैं। अब उसके बाद में गाइज़ यहाँ पर सिंपली आप दोबारा से उसको अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट करेंगे एंड अब आप चेक करेंगे कि उसमें आवाज़ आ रही है या नहीं। ये करने के बाद भी आवाज़ नहीं आती है तो अब मैं आपको बताता हूँ आपको बेसिकली करना क्या है। तो फिर आपको सिंपल यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके ब्लूटूथ पे ऐसे दबाए रखना है, मोर सेटिंग्स पे टैप करना है। यहाँ पर आपका जो भी ब्लूटूथ डिवाइस आपके फ़ोन के साथ कनेक्ट है उसका नेम दिखेगा एंड देख सकते हैं बैटरी वगैरह भी उसका दिखता है। आपको इधर एक ये आइकन मिल जाएगा, आपको इस पर टैप करना है। उसके बाद में सिंपली आपको कुछ सेटिंग्स चेक करना है। सबसे पहले मीडिया ऑडियो ये ऑन रहना चाहिए, देख लेना अगर इस तरीके से ऑफ है। ओके, तो सिंपल आपको इसको इस तरीके से ऑन कर लेना है। ओके, उसके बाद में फ़ोन कॉल्स ये भी ऑन होना चाहिए, डिवाइस वॉल्यूम सिंक ये भी ऑन होना चाहिए। तो ये 3 सेटिंग आप चेक कर लो। अगर कोई भी सेटिंग ऑफ है तो आप उसको ऑन करो एंड चेक करो अब उसमें आवाज़ आ रही है या नहीं। अगर पहले से सेटिंग ऑन रहती हैं एंड आवाज़ फिर भी नहीं आती है तो इस केस में अब आप सिंपल यहाँ से आएंगे बैक। ओके, इसके बाद में सिंपल आप अपने फ़ोन में अब ओपन करेंगे सेटिंग्स को। ओके, सेटिंग्स को ओपन करने के बाद यहाँ पर नीचे आएंगे, आपको एक सेटिंग्स मिल जाएगी एक्सेसिबिलिटी एंड कन्वीनियंस की, आपको इस पर टैप करना है। उसके बाद में एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे, हियरिंग वाले ऑप्शन पे टैप करके इधर आएंगे। अब यहाँ पर आपको एक सेटिंग चेक करना है कहीं इसमें कोई गड़बड़ तो नहीं है। स्पेशली इस सेटिंग से ईयरबड्स जो होते हैं उनमें प्रॉब्लम ज़्यादातर आती है। अब यहाँ पे होता क्या है, लेफ्ट एंड राइट मिल जाता है। अगर आपके में यहाँ पर इस तरीके से राइट की ओर फुल होता है तो क्या होता है कि आपके सिर्फ राइट और वाले ईयरबड्स में ही आवाज़ आती है, लेफ्ट और नहीं आती है। ओके, या तो अगर ये ऐसे फुल ना होकर कम होता है तो आपके लेफ्ट की ओर आवाज़ कम आती है, राइट की ओर ज़्यादा आती है। इसी तरीके से लेफ़्ट की ओर ये फुल होता है तो सिर्फ लेफ़्ट की ओर आवाज़ आएगी, राइट की ओर नहीं आएगी। अगर ये थोड़ा सा ऐसे भी कम होता है तो लेफ़्ट की ओर आवाज़ ज़्यादा आती है, राइट की ओर कम आती है। तो आपको यहाँ पे करना क्या है, इस सेटिंग्स को ऐसे बीचों बीच में रखना है इस टाइप से। तो इससे क्या होगा कि बैलेंस में दोनों साइड आवाज़ आएगी। तो ये सेटिंग्स आपको चेक करना है। गाइस, मैं आपको एक बात और बता देना चाहता हूँ, अगर आप बाई चांस यहाँ पे आए एंड आपको ये एक्सेसिबिलिटी एंड कन्वीनियंस की सेटिंग्स यहाँ पे बाई चांस आपके फ़ोन में ना दिखे, उस केस में आप सर्च पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आप सर्च करेंगे हियरिंग। तो जहाँ कहीं पर भी सेटिंग्स होगी आपको मिल जाएगी एंड यहाँ पे आकर आप वो सेटिंग चेक कर लेना, मैंने आपको बता दिया। लेकिन अगर गाइज आप ये सेटिंग कर लेते हो फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो अब मैं आपको लास्ट एंड फाइनल सेटिंग्स बताता हूँ जहाँ से 100% ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। आपको करना क्या है, यहाँ पे सर्च पर ही क्लिक करना है एंड यहाँ पर सिंपल सर्च करना है रीसेट। तो ध्यान से देखिएगा मैं आपको जो बता रहा हूँ, आपको रीसेट जैसे ही सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा रीसेट नेटवर्क एंड ब्लूटूथ सेटिंग्स। इस वाले ऑप्शन पर आपको सिंपल से क्लिक करना है, कहीं अलग बिल्कुल भी आप क्लिक नहीं करेंगे। तो इस पर क्लिक करने के बाद दोबारा से ध्यान दीजिएगा, रीसेट नेटवर्क एंड ब्लूटूथ सेटिंग्स पे ही क्लिक करेंगे, अपना लॉक डालेंगे। इससे आपके फ़ोन से कुछ भी डिलीट नहीं होता है, सिर्फ वाईफाई एंड ब्लूटूथ एंड मोबाइल नेटवर्क की जो सेटिंग होती है वही रीसेट होता है। तो ब्लूटूथ में कहीं से प्रॉब्लम होगा, सॉल्व हो जाएगा इस सेटिंग्स को करने से। तो आप सिंपल रीसेट पर टैप करेंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे, आपका ब्लूटूथ रीसेट होकर बिल्कुल नया हो जाएगा। अब आप यहाँ से बैक आएंगे, अब आपको दोबारा से बेसिकली सेम ऐसे ही इसको कनेक्ट करना होगा। तो ब्लूटूथ पे दबा रखते हैं, फिर हम यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पर आपको इस तरीके से आपके ब्लूटूथ का नेम दिख जाएगा, इस पर टैप करके उसके बाद में पेयर पे क्लिक करेंगे, नहीं आता तो रिफ्रेश पे क्लिक करेंगे तब नाम दिखेगा।
एंड ये सक्सेसफुली हो जाएगा कनेक्ट। एंड अब आप चेक करेंगे 100% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा आपका, चाहे कोई भी ब्लूटूथ डिवाइस हो अब उसमें आवाज़ आने लगेगा। सो गाइज हमने आपको पूरा कंप्लीट सल्यूशन बता दिया इस प्रॉब्लम का। एंड इस प्रॉब्लम को इस तरीके से आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं एंड हम आपसे मिलेंगे अगले किसी नई वीडियो के साथ। अब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।